दोस्तों ये बेचारी पैरोट पिछले कई दिनों से असहनीय दर्द से गुजर रही थी। दरअसल इसके शरीर के अंदर बनने वाला अंडा बाहर निकलने के बजाय पेट की अतड़ियों की तरफ चला गया था, जिसमें मेडिकली किसी भी पक्षी को अत्यंत पीड़ा से गुजरना पड़ता है। वो तो शुक्र है इस भले इंसान का जो समय रहते सबसे पहले इस तोते की अतड़ियों से इस अंडे को बहुत ही आसानी और सहजता से निकाल देता है। इस दौरान इस भले व्यक्ति के द्वारा ये भी ध्यान में रखा जा रहा था कि अंडा निकालने के दौरान कहीं पैरोट के नाजुक शरीर के अतड़ियों के अंदर ही ना फट जाए। और दोस्तों जैसे ही इस पैरोट के शरीर से इस अंडे को बाहर निकाला जाता है, इसे पीड़ा से निजात मिल जाती है। इस बेजुबान को एक नई जिंदगी देने वाले इस शख्स के लिए दिल से एक लाइक और कमेंट में ह्यूमैनिटी लिखना तो बनता है।